बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है मोहम्मद बिलाल। यूनिक एयरकूल एंड सर्विसेज चैनल पे आपको खुशामदीद कहता हूँ। दोस्तों, आज ये वीडियो है बड़ी इंटरेस्टिंग है। इसमें हमने ये देखना कि हमारे पास अगर ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन है, चाहे हमने ब्रांड न्यू खरीदी है या यूज़ में ली है, मकसद ये है कि इस मशीन को हमें ऑन करने का तरीका जो है वो आना चाहिए। कोई भी ब्रांड हो ये मायने नहीं रखता। ब्रांड से ताल्लुक़ ये होता है कि कुछ मशीनों में है वो हीट का सिस्टम होता है। और सबसे पहले तो हमें मशीन का जो ऑपरेटिंग सिस्टम आना चाहिए, मशीन का नाम आना चाहिए कि हमारे घर में अगर मशीन है ऑटोमेटिक तो मशीन का ब्रांड क्या है और मशीन के बाद मॉडल क्या है और मॉडल के अलावा हमारे पास जो मशीन है वो उसका नाम क्या है। तो दोस्तों, ब्रांड से हट के बात कर रहा हूँ। पाकिस्तान में जो मशीनें यूज़ हो रही हैं कपड़े वॉश करने के लिए, एक तो मैनुअल मशीनें हैं जिसके अंदर जस्ट वॉश होता है। उसके बाद जो सिस्टम है वो चेंज हो गया। वॉच के साथ साथ कंपनियों ने स्पिन भी देना शुरू कर दिया। और इसके बाद अगर ऑटोमेटिक मशीन की बात की जाए तो ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन में दो मशीनें आती हैं। एक जो मशीन होती है वो टॉप लोडर होती है, जैसा कि ये आप अभी वीडियो में देख रहे हैं, ठीक है जी। और एक होती है फ्रंट लोडर। फ्रंट लोडर भी मैं आपको स्क्रीन पे शो कर रहा हूँ, वो भी आप चेक कर सकते हैं। फ्रंट लोडर में जो ब्रांड्स हैं वो ज़्यादातर सैमसंग है, एलजी है। अगर ब्रांड की बात की जाए तो ब्रांड्स में ये है कि बहुत सारे ब्रांड्स हैं जिनकी फ्रंट लोडर वॉशिंग मशीन्स हैं जो कि ऑटोमेटिक हैं। और इसके अलावा अगर टॉप लोडर की बात की जाए तो टॉप लोडर में भी बहुत ज़्यादा ब्रांड मुतारिफ कराए जा चुके हैं। हमारे पास जो ऑटोमेटिक मशीन आप देख रहे हैं ये बेसिक हायर कंपनी की मशीन है और इसका जो मॉडल है वो 1789 है। मैं आपको थोड़ा सा जूम करके दिखा देता हूँ। और इसका जो मेन मॉडल जिसको हम कहते हैं ये फूजी मॉडल है, ठीक है जी। इसके अलावा इस मशीन में कंपनी ने जो ब्रांड के अलावा जो मॉडल मुतारफ़ कराया जो कि नाम से मशहूर है वो है जी वन टच, ठीक है जी। इसके अलावा इस मशीन का जो फंक्शन है वो अलग है और जो फ्रंट लोडर मशीनें होती हैं उनका थोड़ा सा फंक्शन अलग होता है। क्योंकि अगर हम टॉप लोडर की बात की जाए तो टॉप लोडर में जो फंक्शंस हैं वो ये होता है कि ये जैसा कि मैं आपको थोड़ा सा करीब करके जूम करके दिखा देता हूँ। ये देखें, इसमें जो फंक्शन है वो है जी वॉश टाइम है, रिंस टाइम है, स्पिन टाइम है। उसके अलावा इसके जो फंक्शन में है वो डिले टाइम शामिल किया गया है। इसके अलावा अगर यहाँ पे हम बात करें तो डीप क्लीन है, नॉर्मल है, वूल है, हैवी है, डिलाइट है, स्पिन है, एयर ड्राई है और क्विक है। अब बात की जाए जी हायर में जो फंक्शंस आते हैं वो हमने किस तरीके से मशीन को ऑन करना है। मशीन ऑन करने के बाद इन ऑपरेटिंग सिस्टम को किस तरीके से हमने ऑन करना है, हमें कैसे पता चलेगा जी वाटर लेवल कितना रखना है, स्पिन कैसे होगा, रिंस कैसे होगा। तो चलिए हम आपको वीडियो के प्रैक्टिकल की तरफ लेके चलते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले जो हमने क्या है मशीन को ऑन कर देना है यहाँ से, ठीक है जी। मशीन ऑन हो चुकी है, आप देख रहे हैं कि इसके पैनल के ऊपर डिस्प्ले आ चुका है, ठीक है जी। मशीन ऑन होने के बाद अब जो बारी आती है कि हमें इसका जो ऑपरेटिंग सिस्टम है वो हमने किस तरीके से ऑपरेट करना है। तो दोस्तों, हमारे पास ये तमाम फंक्शंस दिए गए हैं, हमने अपने कपड़ों के हिसाब से इसको ऑपरेट करना है जी। तो हम बात कर रहे थे जी ऑपरेटिंग सिस्टम ऑन किस तरीके से करना है। ये प्रोग्रामिंग जो सिस्टम है ये चेक करें जी। प्रोग्रामिंग सिस्टम जो है ये प्रोग्राम जो है हमने कपड़ों के हिसाब से सेट करना होता है कि जी हमें कितनी देर कपड़े धोने हैं। उसके अलावा ये सेटिंग आ जाती है, जो टाइमर लगा होता है कि हमें टाइम कितना सेलेक्ट करना है। इसके बाद ये जो टाइम है हमने वाटर लेवल कितना रखना है जी, वॉश टाइम कितना रखना है, रिंस टाइम्स कितने रखने हैं, स्पिन टाइम कितना रखना है और डिले कितना देना है। अब बारी आती है जी फंक्शन की जी। तो हम थे वाटर लेवल के ऊपर। वाटर लेवल हमने किस तरीके से सेट करना है, प्रोसेस पे आएंगे। ये देखें वाटर लेवल सेट हो गया है। ये जो मशीन है वहाँ पे हमने इसका जो वाटर लेवल है वो कितना रखना है वो हम खुद ही सेट करेंगे, ठीक है जी। ये देखें, जैसे ही हमने वाटर लेवल को प्रेस करना तो फ़ौरन अपने पानी की जो रिक्वायरमेंट है वो हमने सेट कर लेनी है। मैंने वाटर लेवल सेट किया है 5 पे। इसके बाद आते हैं जी वॉश टाइम। वॉश टाइम जो हमने लगाना है वो 10 मिनट लगा लें, 12 मिनट लगाने, 14 मिनट लगाने। कुछ मशीनों के अंदर 24 तक जाता है, कुछ में अप डाउन होता रहता है। इस मशीन में जो है वो 20 तक टाइम जाता है, 20 मिनट तक आप टाइम जो है वो लगा सकते हैं। मैंने 12 पे रखा है। इस मशीन का जो एक डिजिट है वो थोड़ा सा मिस है। इसके बाद बारी आती है जी रिंस की। तो रिंस हमने वो है, रिंस का मतलब होता है जी कपड़े को हंगालना। तो ये देखें, रिंस जो है वो हमने सिलेक्ट करना है जी 2 नंबर पे। 2 दफ़ा हमने अपने कपड़ों को हंगालना है।
इसके बाद बारी आती है जी स्पिन। तो स्पिन हमने अपनी मर्जी के मुताबिक रख लें, स्पिन टाइम कितना रखना है। तो ये सारा जो प्रोसेस है वो हमने खुद ऑपरेट कर लिया है मैनुअली, ठीक है। इस तरीके से हम मैनुअल मशीन को खुद ऑन कर सकते हैं अपनी रिक्वायरमेंट के मुताबिक। यहाँ से हमने स्टार्ट करना है। तो स्टार्ट करने के लिए ये देखें स्टार्ट और पॉज लिखा हुआ, यहीं से स्टार्ट करते हैं और यहीं से हम पॉज करते हैं। अब बारी है स्टार्टिंग की। स्टार्टिंग के बाद हमने क्या चीज़ चेक करनी होती है कि मशीन हमारी ऑन है या नहीं। ये देखें जैसे ही हमने स्टार्ट किया तो मशीन के अंदर से जो पानी है वो आना स्टार्ट हो गया है। पानी का जो पाइप का कनेक्शन है वो जब भी हमने मशीन खरीदनी है तो वो हमने किसी एक्सपर्ट से पानी का जो कनेक्शन है वो लगवा लेना है। तो जैसे ही हम मशीन को ऑन करेंगे मशीन के अंदर पानी आना स्टार्ट हो गया है। ये तो हमने आपको मशीन के फंक्शन दिखाए हैं, वाटर लेवल क्या होता है, वॉश टाइम क्या होता है, रिंस का मतलब क्या होता है, रिंस कितनी दफ़ा करना है, ठीक है जी, और स्पिन कितनी दफ़ा करना है, ये टोटल टाइम हमने लगा लिया है जी। अब बारी आती है जी क्या इससे कम टाइम में हम मशीन को ऑन कर सकते हैं। तो ये देखें हमने यहाँ से ऑफ कर लिया। ऑफ करने के बाद जो प्रोग्रामिंग सिस्टम है अगर इस पे ऊपर हम गौर करेंगे तो मशीन को ऑन करना, मशीन को समझना और मशीन को ऑपरेट करना हमारे लिए बहुत ज़्यादा आसान हो जाएगा, ठीक है जी। ये आप देख रहे हैं कि प्रोग्राम में आपको दोबारा एक दफ़ा ऑपरेट करके दिखा देता हूँ। ये 54 मिनट्स हैं। 54 मिनट में मशीन ने पानी भी लेना है, वॉश भी करना है, हंगालना, रिंस भी करना और स्पिन भी कर देना। इसके बाद ये रिलाइट पे खाली स्पिन ऑन हो जाएगा। और ये एयर ड्रायर सिस्टम है, क्विक सिस्टम है। अगर हम इस पे लगा देंगे तो जो मशीन जो है वो 19 मिनट पे चले जाएगी। 19 मिनट में ये तमाम काम कर देगी, ठीक है जी। इसमें हमने वाटर लेवल कुछ भी नहीं सिलेक्ट करना, ना स्पिन का टाइम सिलेक्ट करना है, ना रिंस का टाइम सिलेक्ट करना है, और ना ही हमने इसका जो है कुछ भी हमने मैनुअली ऑन नहीं करना। जैसा कि मैं आपको फिर एक दफ़ा मशीन ऑफ करके दिखा देता हूँ। ये देखें क्विक पे आएंगे तो 19 मिनट में ये ऑटोमेटिक सारे काम कर देगी, रिंस भी करेगी, वॉश भी करेगी और स्पिन भी करेगी। और इसको हम ऑन करते हैं। ये देखें जैसे ही हमने मशीन को 19 मिनट्स पे सेट किया है मशीन ने ऑटोमेटिक पानी लेना स्टार्ट कर दिया है, ठीक है जी। और पहले जो है हमने वाटर लेवल जो है वो खुद सेलेक्ट करना होता है। वाटर लेवल हमने रखा 5 पे। अगर हम क्विक पे यूज़ करेंगे ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन को, कोई भी ऑटोमेटिक मशीन है, तो ना ही हमें वाटर लेवल सेलेक्ट करना पड़ता है, ना ही हमें वॉश टाइम सेलेक्ट करना पड़ता है, और ना ही हमें रिंस का जो टाइम है वो सिलेक्ट करना पड़ता है, ठीक है। ये तीनों काम वॉश टाइम, रिंस और स्पिन, ये तीनों ऑटोमेटिकली 19 मिनट्स में हो जाएंगे, ठीक है। तो दोस्तों इस तरीके से हम किसी भी ब्रांड की, चाहे दुनिया में कोई भी ब्रांड हो, किसी भी ब्रांड की कोई भी मॉडल हो, कोई भी साइज़ हो। एक और बात आपको बताता चलूँ, इसमें साइज़ भी काफ़ी ज़्यादा है। 6 किलो की होती है, 8 किलो की होती है, 10 केजी में है, 12 केजी में है, 15 केजी में है, ठीक है जी। ये जो हमारे पास मशीन है इसका जो कपड़े धोने का लेवल है कि कितने केजी के हैं जी, केजी में आते हैं जी, कितने हम एक टाइम में इसके अंदर जो है वो लोड डाल सकते हैं। केजी का ये छोटी मशीन है, ये 8 केजी की है, इसमें हम एक टाइम में 5 से 6 जो हैं कपड़ों के सूट वो हम डाल सकते हैं। तो आपके सामने मैंने आपको सारा सिस्टम समझाया किस तरीके से हमने इस मशीन को ऑन करना है, और ऑन करने के बाद इसका जो ऑपरेटिंग सिस्टम है वो हम अपनी मर्ज़ी से किस तरीके से सिलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है जी। इसमें ये मैंने वीडियो बनाई है, आप लोगों की फरमाइशी वीडियो है, लोगों के कहने पे बनाई है कि हमें बताएं किस तरीके से हम जो टॉप लोडर ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन है, ब्रांड मायने नहीं रखता, ब्रांड कोई भी हो, तो इसका जो ऑपरेटिंग सिस्टम है वो एक ही होता है। कुछ में जो है वो सोक का सिस्टम होता है, और कुछ में ये पैनल की जो टाइमिंग्स हैं ये इसमें अलहदा हो सकती हैं, लेकिन ऑपरेटिंग सिस्टम एक ही होता है। ये हमने 19 मिनट्स पे लगाया। 19 मिनट्स में जो है ये सारे काम करेगी। अगर हम चाहते हैं कि हम थोड़ा सा टाइम ज़्यादा दें, हमारे कपड़े थोड़े से ज़्यादा गंदे हैं, तो वो किस तरीके से ऑन करना है चलिए मैं आपको अभी बता देता हूँ। हमने मशीन को ऑफ किया। ऑफ करने के बाद हमने यहाँ से प्रोग्राम से सेट करना है। ये देखें 54 मिनट्स, 19 मिनट्स, ये आ गया सारा काम। आगे दोबारा
ये 70 मिनट्स। ठीक है जी। अगर हम दोबारा डीप क्लीन के बाद वूल हैवी पे आते हैं तो 37 मिनट्स जो है हमारे वो मशीन लेगी, सारे काम करेगी। अब हम चेक कर सकते हैं वाटर लेवल हमने कितना रखा हुआ है। 5 पे हमारा वाटर लेवल है जी। वॉश टाइम हमने 12 मिनट्स पे रखा हुआ है और स्पिन का जो टाइम है वो हमने रखा हुआ है जी 9 मिनट्स। तो ये तमाम काम हमने सेलेक्ट कर लिए हैं जी। ये 37 मिनट वूल हैवी पे आएगा। हमने मशीन को ऑन कर देना है, मशीन खुद ही पानी लेना है, खुद ही वॉश करना है, खुद ही रिंज करना है और खुद ही स्पिन करना है। तो दोस्तों ये तरीका होता है किसी भी ब्रांड की टॉप लोडर ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन को ऑन करने का, जिससे हम मशीन को ऑन कर सकते हैं और ऑन करने के बाद अपनी रिक्वायरमेंट्स के मुताबिक कपड़े वॉश कर सकते हैं जी। तो व्यूअर्स मैं उम्मीद करता हूँ मेरी ये वीडियो, मेरी ये छोटी सी कोशिश आपको पसंद आई होगी। मेरे चैनल के साथ जुड़े रहिएगा। नेक्स्ट इंशाल्लाह ताला मैं जो है वो फ्रंट लोडर ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन के ऊपर वीडियो बनाऊंगा, जिसमें हम देखेंगे किस तरीके से हमने फ्रंट लोडर में ये फंक्शन होता है कि उसमें हीटर लगा होता है और वो स्टीम के ज़रिए से खुद ही हम जैसे कपड़े डालते हैं मशीन के अंदर, तो मशीन खुद ही कपड़े वॉश कर देती है, उसके बाद रिंस कर देती है, उसके बाद स्पिन कर देती है और उसके बाद खुद ही स्टीम के ज़रिए से, हीट के ज़रिए से, हीटर लगा होता है उस मशीन के अंदर, वो खुद ही कपड़े हमारे बिल्कुल ड्राई कर देती है। तो मैं उम्मीद करता हूँ मेरे चैनल के साथ आप जुड़िए रहिएगा। मेरी ये छोटी सी कोशिश आपको अच्छी लगी होगी और मेरे चैनल पे आप आए, आपने वीडियो देखी, आपका शुक्रिया। मेरा चैनल लाजमी सब्सक्राइब कीजिएगा, साथ दिए गए बेल आइकन पर प्रेस कीजिएगा और लाइक शेयर एंड कमेंट्स करना ना भूलिएगा। अगर आपको किसी भी किस्म की इंफॉर्मेशन की ज़रूरत हो तो मेरे दिए गए नंबर पे आप कॉल और व्हाट्सएप कर सकते हैं। तो इसी तरह की अच्छी और खूबसूरत नई वीडियो में मिलते हैं। तब तक अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।